अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है? ठीक हो? सब खैरियत है? आज हम आए थे एसी ठीक करने के लिए। यहाँ पे हमने चेक किया है, यहाँ पे जो है ना इसका फ़ैन जो है ना वर्किंग नहीं कर रहा था। इसकी मोटर जो है ना वो जाम है, जिसकी वजह से जो है ना वो एसी कूलिंग नहीं कर रहा था। अब हम रिप्लेस करेंगे इसकी मोटर। और अभी गर्मी का सीज़न शुरू होने वाला है, हल्की हल्की गर्मी शुरू हो गई है।